हिकअप्स बोले तो हिचकी क्यों आती है? हमारे बॉडी के अंदर होता है एक थिन मेम्ब्रेन जिसे हम कहते हैं डायफ्राम, जो हमारे चेस्ट वाले रीजन को हमारे एब्डोमेन वाले रीजन से सेपरेट करता है। डायफ्राम प्लेज अ वेरी क्रूशियल रोल ड्यूरिंग आवर ब्रीदिंग। जब हमारा डायफ्राम रिलैक्स करता है तब हमारा लंग्स कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करता है। दूसरी तरफ जब हमारा डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट करता है तब हमारा लंग्स इनटेक करता है ऑक्सीजन का। सो डायफ्राम का अपना एक रिदम होता है, टू कॉन्ट्रैक्ट एंड टू रिलैक्स, टू कॉन्ट्रैक्ट एंड टू रिलैक्स। लेकिन जब कभी ये डायफ्राम अपने रिदम से बाहर जाके कॉन्ट्रैक्ट कर जाता है तो क्या होता है? तो अचानक से देयर इज अ सडन रश ऑफ एयर इनटू द लंग्स एंड ऑल्सो देयर इज अ सडन क्लोजर ऑफ द वोकल कॉर्ड्स, जिसकी वजह से प्रोड्यूस होता है ये साउंड हिचकी।